सो फ्रेंड्स, काफ़ी टाइम बाद मैं फिर से आ गया हूँ एक आप सबके लिए एक वीडियो लेकर। ये एक वीडियो नहीं है, ये एक रिएक्शन कह लो या सोशल मीडिया पे आज के वक्त में जो चल रहा है उसके बारे में कह लो। जो भी है सब आप सबको पता होगा, कुछ टाइम से सोशल मीडिया पर एक जोमेटो गाय और एक लड़की का वीडियो काफ़ी वायरल हो रहा है, जिसमें लड़की ने एक जोमेटो डिलीवरी बॉय के ऊपर एलिगेशन लगाए हैं कि उसने उसको मारा, पंच किया। सब किस्सा जो भी था कि डिलीवरी लेट हुई थी, कुछ ऐसा किस्सा था। सो आज हम बात करने वाले हैं उसी वीडियो के ऊपर, उस सभी स्टोरी के ऊपर। सो मैं आपके साथ भी शेयर करूंगा और मैं खुद भी देखूंगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ। सो बिना किसी देरी के हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं, क्या स्टोरी थी, क्या हुआ। पहले हम लड़की की बात सुनेंगे, फिर लड़के की बात सुनेंगे, और फिर जो भी है हम मेरे खुद के विचार, मैं नहीं बोल रहा कि मैं कोई जज हूँ या कुछ भी हूँ, लेकिन जो मेरे विचार हैं, जो आपको आपको अगर सही लगे तो आप भी प्लीज़ कमेंट करके बताना। सो शुरुआत करते हैं बिना किसी देर के। Zomato order was late and I was talking to the customer care executive and meanwhile the delivery person just did this. He hit me, left me bleeding here and ran off. Please share this video with everyone. Let me tell you the story, the entire story. I ordered food from Zomato because I was working since morning and then I ordered around 3:30 which was... ये कुछ अलग अलग वीडियो बनाए हुए हैं इसने सारे मिलाकर। वो वीडियो अलग था जिसमें इसके नाक से ब्लीडिंग हो रही थी, अब इसमें पट्टी की गई, मे बी ये हॉस्पिटल में इसको। Was to get delivered by 4:40, sorry 4:30, and I did not get my order on time, so I was constantly, you know, following up with Zomato team, like either give me a free delivery for the same or just इसको फ्री डिलीवरी चाहिए थी, मे बी ये एक पहला रीजन था जो ये सब कुछ हुआ है। Cancel the order because this is not a thing. You promise something and you deliver something else. प्रॉमिस समथिंग और डिलीवर समथिंग एल्स, आई डिडंट गेट इट। मतलब क्या कहना चाहती है कि जो फूड आया था वही था लेकिन बस थोड़ा सा लेट हो गया था। इससे आप ये तो नहीं कह सकते कि आपने प्रॉमिस कुछ और किया था और डिलीवर कुछ और किया। ये मेरी थिंकिंग है, मतलब मैं कुछ नहीं बोल रहा, जो भी है। So that thing happened and then the Zomato delivery guy came here. What he did was he was so rude, he was so freaking rude, and because I have sushi with me, so I usually don't open my full door. So I was just talking him through a small slit from my door and I just told him, Bhaiya, you wait because I need to check with the team. Either they'll make it free or I don't want the order. And I already gave him the choice, like, you know, I don't need the order, so you just take it. I am okay. But he refused to take the order back and then again he started screaming at me, bloody I'm your slave or what, you're asking me to wait for such a long time, what the hell and so. So it was really threatening. मतलब ये मेरी सोच है या उस सिचुएशन को अगर मैं देखूं कि ये उसको बोल रहे थे वेट करो, अगर वो यहाँ पर वेट करता तो उसकी जो नेक्स्ट डिलीवरी थी क्या वो भी लेट नहीं होती, क्या वो भी फिर इसी तरह फ्री में डिलीवरी मांगती। मीन्स मेरे ये सोचा कि उसको अगर और भी ऑर्डर डिलीवर करने होते तो नेक्स्ट ऑर्डर जहाँ डिलीवर करना है वहाँ पर भी, अगर यहाँ से ही अगर ये बंदा फ्री नहीं हो पाता जो भी है उसको वेट करने को बोला जा रहा था जो भी था, तो उसकी जो नेक्स्ट डिलीवरी थी वो भी तो लेट हो जाती है ना एक तरह से। ये मेरी थिंकिंग है, मतलब जो भी है। Happening for me and I got scared and I tried shutting my door so that, you know, he could not harm me. But before that he pushed the door and he was so huge, he pushed the door and he just smashed the order from my table, that is he entered my house and then he punched me on my face so that I don't get back to him and he ran away. And sadly, you know, nobody in this premises care to hear anything happening, nobody responds to any such thing happening, and being a single girl saying it is so dramatic, like, you know, people do not come up to you, so which is insane. So guys, after that thing happened, I am at the hospital and this is my current situation, and it seems like after the x-ray my bone is broken, so we need to do a surgery for the same, and I can't talk because the moment I start talking my eyes are starting watering. And मैंने ये वीडियो सारे इनके इंस्टाग्राम रील पे देखे थे। मीन्स इनके पास इतना फ्री टाइम था कंप्लेन करने की बजाय यहाँ पे इंस्टाग्राम पे ऐसे वीडियो डालने का। एक बंदे मैंने पता चला जो भी था कि उस बंदे को सस्पेंड कर दिया गया, जॉब से निकाल दिया गया है।
एक तो उस बंदे की जॉब गई, आप उसके बाद आप इंस्टाग्राम पे रील बना के उसको डिफेम भी कर रहे हो। मीन्स मतलब इन सब चीज़ों से ना एक बात बता दूँ, इसके 50,000 फॉलोअर्स हैं जो बढ़ गए हैं, इंक्रीज हो गए हैं। मतलब क्या ये एक पब्लिसिटी स्टंट था, जो भी था सोशल मीडिया पे फेम पाने के लिए, जो एक्चुअली काफ़ी टाइम से हो रहा है। ये पिछले साल से लेके जो मैं देख रहा हूँ, काफ़ी ऐसा ही एक इंसिडेंट पहले भी हुआ था, एक लड़की का वीडियो वायरल हुआ था, मैं नाम नहीं लेना चाहता, और उसके वीडियो वायरल होने के बाद लोगों ने वीडियो देखा, उस लड़की को बहुत बुरा भला बोला, कुछ दिनों बाद सब भूल गए, लेकिन आज उस लड़की के 2 मिलियन फॉलोअर, 20 लाख फॉलोअर्स हैं गाइस। मतलब उस जो भी उस लड़की ने किया या जो भी वो वीडियो में था वायरल हुआ, उसके बाद लोगों ने कुछ दिन तो उस पर रिएक्ट किया, बुरा भला बोला, उसको गलत भी बोला, लेकिन आज वही लड़की फेमस है काफ़ी, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बस ये एक पब्लिसिटी स्टंट होता है फेम पाने के लिए, अपने फॉलोअर्स इंक्रीज करने के लिए, फैन फॉलोइंग बढ़ाने के लिए, नथिंग एल्स। That's bleeding. So this is the update as of now. Also, guys, so when I started this video, that snippet is after. कितने वीडियो बनाए हैं? कितने वीडियो बनाए हैं? When I visited the hospital, so I had put in just pictures where you can see how badly I am bleeding and what my condition is literally, and I am able to talk right now just because. अगर आप ध्यान से देखो ना, तो इसके 2000 लोगों ने लाइक किया है, तो 7000 लोगों ने डिसलाइक किया है इस वीडियो को, इस इंटरव्यू को। अब मैं इसके नीचे के कमेंट आपको पढ़ के नहीं सुना सकता, बहुत गाली गलौज हुआ हुआ है। सो मतलब आप समझ जाओ, आप वीडियो देख लेना, आपको खुद पता चल जाएगा। बट लेकिन लोगों को पता चल गया था सच्चाई क्या है और क्या सब कुछ हुआ है। Because I had been to the hospital and they gave me some high antibiotics and painkillers. Because of that. इसकी बातें बहुत सुन ली, अब थोड़ा उस लड़के की बात सुनते हैं जिसको जिसका मतलब सस्पेंड हो गया, वो जॉब से चले गया। तो लेट्स सी हर हिज इंटरव्यू। नो सर, आई डिडंट यूज एनी अब्यूज वर्ड सर। व्हेन आई रीच हर होम, आई हैव इन्फॉर्म्ड अबाउट द डिले एंड रिक्वेस्टेड हर, मैडम प्लीज सॉरी, द आइटम वॉज लेट बिकॉज ऑफ द road issue and the traffic issue. I have explained her and I have requested her sorry and for the apology and gave her the item. She kept her nearby the door there is a table, in the table she kept the item. Then I started requesting her and she started. Yahan par dono ki story same hai, jaise ladki bhi bata rahi thi ki maine phone ko table pe rakha और वो चैट वाला सिस्टम शुरू किया जो भी था, और कस्टमर कैसे चैट कर रही थी, तो दोनों की स्टोरी सेम है। तो यहाँ से पता चल रहा है कि लड़का जो भी है बोल रहा है वो सच बोल रहा है अभी तक तो। Started chatting in the chat support. When I started requesting her, she told, "Wait, I am chatting with the support. After the, I will talk with you," she told. And I told her, "Madam, don't complain. It will affect my work," I told. Then she told, the order was already late, so I can't pay you the money and I can't pay you, give the food also," she told. "And I want the food for me at free," she told. "No madam, this is a COD, cash on delivery order. We can't give like that." Taken the item from the table and two step back front to the lift, I walked away. And she started using abusing words that word. Continue started beating in slippers for my safety. I have hit her hand, and in her hand she was wearing a ring. That ring hit her nose, and the injury was happened. If I didn't punch her, and then. She started throwing the shoes, so we should leave from here. I was totally scared and totally shocked, so I left that place. The FIR is registered on a condition bail. I came out whenever they called to the police station or to the court or to the wherever I should go. That is the condition. क्या बोलूं, सब देख के ना, कुछ
कैसा लग रहा है, थोड़ा सा मतलब वो रो रहा है, जो भी है कंडीशन बेल पे बाहर आया हुआ है, मतलब उसके खिलाफ FIR रजिस्टर्ड हो चुकी है, जो भी था FIR रजिस्टर्ड हो चुकी है। मैं कुछ गलत नहीं बोल रहा, लेकिन यहाँ पे जो आज की सोसाइटी में जो चल रहा है ना, कि एक मर्द तब तक गुनहगार ही रहता है जब तक वो अपने आप को बेकसूर साबित ना कर ले, और वहीं एक औरत तब तक बेकसूर ही रहती है जब तक उसको गुनहगार साबित ना कर दिया जाए। ये आज की सोसाइटी की सच्चाई है जो मैं देख रहा हूँ काफ़ी टाइम से, मेरा खुद का एक्सपीरियंस भी है इन सब चीज़ों में। सो मैं उस पे उसके बिहाफ पर भी ये चीज़ें बोल रहा हूँ। तो एक और इंटरव्यू है बाद में जो उस लड़की का लिया गया था, थोड़ा उस पर भी नज़र मार लेते हैं। द सेम थिंग लाइक आई आस्क्ड हिम सर आई विल टेल यू वी कैन डू दीज थिंग्स ईदर यू टेक द पार्सल एंड आई विल टॉक टू द टीम व्हेन दे कॉल मी और यू डू वन थिंग यू जस्ट डिलीवर दिस इफ द टीम हैज टोल्ड यू टू गिव इट यू नो जस्ट डिलीवर इट टू द कस्टमर वी विल टेक केयर ऑफ इट और द लास्ट थिंग इज यू कैन कॉल और यू कैन कॉन्टेक्ट द कस्टमर सपोर्ट एंड गिव मी अ फिक्स वी कैन वेट वाइल देन But he was like, you are wasting my time. I am not your slave. You tell me to wait for 10-15 minutes. I'm not going to do that. He's talking through a small slit from the door. So that's when I tried closing the door just for my safety so that, you know, nothing harm happens to me. But he was so agitated already that he pushed the door and he started again screaming at me. I had kept the order near the, there is a small place near when you open the door. So he took the order from there and I told him, sir, what are you doing? Why are you entering my house like this without my permission? So then he went even more furious and just, you know, he hit me with his hand. Meanwhile, he already ran and he was in the lift and I tried to get hold of him. I ran behind him just, you know, making noise to let people know ki what has happened with me, to make them aware ki this is the situation. I tried opening the lift and it was getting close. He tried to close, I tried to open, and then he saw ki no, I will not let him run away like this. He pushed me again, he hit me here, which was very bad, and I, you know, I was taken aback again. उसको कोई ऑप्शन नहीं दिखा और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरे को स्क्रैच है जो उसी दिन आया है मेरे हाथों पे जब उसने मुझे लिफ्ट से निकलते रुको जरा सबर करो Flashback. What happened to anybody out there? Thank you. को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। So, ये सब था। उसको बेल पे मतलब बेल मिल गई है लड़की को, जोमेटो जो डिलीवरी बॉय है। लेकिन जो भी हुआ इसके बारे में मैंने थोड़ा सा देखा भी था कि मतलब फैमिली में कैसे है, गरीब हैं और यही एक अकेला कमाने वाला है। तो इसके जो मतलब जोमेटो के जो ऑनर हैं उन्होंने भी अपने जो क्या बोलते हैं बयान जारी किए, उसमें भी बोला कि इसकी जो रैंकिंग थी 4.53 कुछ थी, मतलब 5 में से 4.5 की रैंकिंग थी, मतलब सभी कस्टमर इससे सेटिस्फाइड हैं लेकिन बस इस एक लड़की को छोड़ कर। जो भी था आपने सब कुछ देख लिया, जो भी है सही है बुरा है यही था सब कुछ। मैं तो ये बोलना चाहूँगा कि जो सही है उसको इंसाफ मिले और जो भी है सही है। लेकिन एक बात जो मैंने देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे भी काफ़ी दिख रही है कि लड़की ने रिंग पहनी हुई है, लड़के ने कोई रिंग नहीं पहनी हुई, जैसे कि लड़का बोल रहा है कि वो अपने आप को कर रहा था, बचा रहा था। उसके चक्कर में लड़की के हाथ में जो पहनी थी रिंग वही उसकी नाक पे लगी है और वो दिख भी रहा है। जैसे वो लड़की बोल रही है कि उसने उसको मुक्का मारा, पंच मारा, तो जिससे उसको ब्लीडिंग हो रही है। मेरे ख्याल से जब कोई किसी को मुक्का मारता है तो ब्लीडिंग अंदर से होनी चाहिए, नाक के अंदर से ब्लीडिंग होगी। ये मेरी सोच है, लाइक मैंने देखा भी हुआ ऐसा कि अगर आप किसी को लगती भी है यहाँ पर लगेगी चोट तो अंदर से ब्लीडिंग होगी ना कि बाहर से। बाहर से ब्लीडिंग हो रही है मीन्स रिंग ही लगी है उसकी नाक पर जिससे वो ब्लीडिंग हो रही है। सो ये था ये वीडियो में जो भी था, जो क्या सच्चाई है क्या नहीं है ये तो देखो अब वक्त के साथ हो जाएगी, लेकिन उस लड़के के साथ जो हुआ मेरे हिसाब से बहुत ही गलत हुआ कि उसको मतलब लड़की ने बोला और वो गलत है तो उसकी जॉब गई, उसको कर दो सस्पेंड और उसको करो डीफेम। लड़की कर रही है और अपने फॉलोअर्स बढ़ा रही है, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं है। और ये तब तक गुनहगार ही है जब तक ये अपने आप को बेकसूर साबित नहीं कर लेता।
इसकी जगह अगर कोई लड़की होती तो तब तक वो बेकसूरी होती जब तक वो कोई उसको गुनहगार साबित नहीं कर देता। ये मेरा ओपिनियन है, आपका ओपिनियन शायद कुछ और होगा, कुछ लोगों को मेरी बातें गलत भी लगेंगी, लेकिन मैं यहाँ पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखने आया हूँ, अपनी फीलिंग शेयर करने आया हूँ। सो ये मेरी फीलिंग थी, दैट्स इट। और इसके बाद हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, और आपकी क्या राय है, अगर कुछ मैंने गलत बोला तो प्लीज़ डू कमेंट और मुझे बताइएगा। थैंक यू, गुड बाय।